मैम आपका ऑर्डर। मैम आपका ऑर्डर। दीदी आप। हाँ भाई मैं। और तू ये क्या काम कर रहा है? तूने पढ़ाई छोड़ दी क्या? दीदी सब आपकी वजह से। ये लो अपना ऑर्डर। भाई सुन, मम्मी पापा को मत बोलना कि मैं यहाँ रहती हूँ। चाहकर भी नहीं बता सकता दीदी। मतलब? आपके भाग की शादी करने की वजह से मम्मी पापा की समाज में बहुत इज्जत खराब हुई, जिससे वो दोनों डिप्रेशन में चले गए। अब रोकर कुछ मतलब नहीं दीदी, आप तो बहुत खुश हो गए अपने पति के साथ।